अस्सलामुअलैकुम। मैं डॉक्टर साहबुद्दीन खान। आज मैं आप सबको कुछ होम्योपैथिक अच्छे दवा के बारे में बताऊंगा, जिसको सर्दी खांसी बुखार होता है उसके लिए एक होम्योपैथिक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। ये दवा का नाम है पावाजिसिक। पीडीएल कंपनी का है, 60 ml का होता है। इसका दाम भी बहुत कमती है, 55 रुपीज़। ये दवा बड़ा आदमी के लिए 4 चम्मच दवा दिन में 3 बार, और बच्चे के लिए 2 चम्मच दवा दिन में 3 बार। ये दवा पीने से आपको आधा घंटा में भी बुखार डाउन हो जाता है। और इसके लिए हर होम्योपैथिक फार्मेसी में मिल जाएगा। और दूसरी नंबर दवा है यूपोटेरियम पारफोलियम। ये दवा जर्मन कंपनी के होता है। इसमें ये हमारा हाथ में जो है ये 100 ml का है। इसका कीमत है 165, और 30 ml का होता है 85। ये हर होम्योपैथिक फार्मेसी में मिलता है। जो आदमी को बुखार होता है तो बड़ा आदमी के लिए 2 बूंद दिन में 3 बार, बच्चा के लिए 1 बूंद दवा दिन में 3 बार थोड़ा गुनगुना पानी के साथ पिलाना है। और तीसरी नंबर दवा है कैप्सिसी, जिसको खांसी होता है उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। ये दवा बड़ा आदमी के लिए 15 बूंद दवा दिन में 3 बार 1 चम्मच गुनगुना पानी के साथ मिलाकर, और बच्चे के लिए 5 बूंद दवा 1 चम्मच गर्म पानी के साथ दिन में खिलाना है। इसे खिलाने से आपको 1 हफ्ता में आपको खांसी ठीक हो जाता है। प्लीज़ आज के लिए इतना ही है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। जय हिंद, जय भारत।